एक ज़माना था जब योग के बारे में ये भ्रांति थी कि योग उन लोगों का विषय है जो दुनिया को छोड़ करके जंगल में जा करके बस जाते हैं। उन लोगों के लिए है जो योग साधु हैं, संत हैं, सन्यासी हैं। लेकिन जब योग के व्यापक प्रभाव पर हम दृष्टि डालते हैं तो हमें ये पता चलता है कि नहीं, योग एक जीवन शैली है। योग गृहस्थियों के लिए, सन्यासियों के लिए, योगियों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, और यहाँ तक कि जो आदमी जितनी विषम परिस्थिति में जी रहा है, जो व्यक्ति जितना ज़्यादा दुखी है, परेशान है, हारा हुआ है, थका हुआ है, यहाँ तक कि निराश और हताश है, उस व्यक्ति के लिए योग की अधिक आवश्यकता है। हमें ऐसे उदाहरण मिलते हैं कि जितने भी महान योगी दुनिया के हुए हैं वो सब सांसारिक जीवन जीने वाले लोग हुए हैं। चाहे हम कबीर को देखें, नानक को देखें, रैदास को देखें और अनेक लोग, रामकृष्ण परमहंस को देखें, सब लोग गृहस्थी हैं और गृहस्थ में रहते हुए उन्होंने योग धर्म का पालन किया। यहाँ तक कि जो योग को जन्म देने वाले, जिनको हम मानते हैं आदि गुरु योग के, भगवान शिव, वो स्वयं माता पार्वती और अपने दोनों बेटों कार्तिकेय और गणेश के साथ हम लोगों के कल्याण में लगे हुए हैं। तो योग सबके लिए है, इसलिए आप ही उससे वंचित क्यों रहें। आप किसी भ्रांति में ना हो, बल्कि योग की डगर पकड़ें। हम लोग अगर धर्म का पालन भी करना चाहते हैं तो भी हमें योग ही एकमात्र रास्ता है, क्योंकि योग हमारी समस्याओं का निदान है, हमारी समस्त समस्याओं की कुंजी है। तो जो भी समस्या हमारी है उसके लिए हम योग में राह खोज लेते हैं। आजकल सर्दी बहुत हो रही है, जो काम आप रोज भी कर रहे थे उसमें आपकी कार्य क्षमता घटती चली जा रही है। ठिठुरन आपको परेशान करती है। घर से बाहर तो क्या, बिस्तर से बाहर निकलना भी नहीं चाहते। अगर जरा सा अंग बाहर निकलता है तो हम रजाई में दुबक जाना चाहते हैं। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अरे हम तो मनुष्य हैं। उन जीवों को देखो, गाय को देखो, भैंस को देखो, इन पशु पक्षियों को देखो। कोई भला अधिक वस्त्र पहनता है? कोई दुबक करके बैठता है? सब दिनचर्या उनकी चलती रहती है। ये वरदान है हमारे लिए। मौसम, सर्दी आती है, गर्मी आती है, बरसात आती है। योग दर्शन कहता है कि शीतोष्ण आदि द्वंद्व सहिष्णुता तपः। शीतोष्ण आदि द्वंद्व सहिष्णुता तपः यानी तप किसको कहते हैं कि हम सर्दी गर्मी आदि जो द्वंद्व हैं, यानी सर्दी गर्मी आदि का मतलब है मौसम से जो हमें द्वंद्व मिलते हैं वो। और एक चीज बताई, द्वंद्व का मतलब जो मन की जो दुविधा वाली स्थिति है वो भी द्वंद्व कह जाती है, कि इसमें हम सहिष्णु हो जाएं, हम उनसे प्रभावित ना हो, हम अपने आप को ऐसा रेजिस्टेंट कर लें, इतना मजबूत कर लें कि ये चीजें हमें प्रभावित ना करें। बस यही तो तप है, और तप योग का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है। सर्दी में हम क्या करें, क्या खाएं, कैसे दिनचर्या बनाएं, ये हमें देखना है। जो व्यक्ति सुबह जल्दी शैया त्याग करते हैं उनको सर्दी नहीं सताती है। शैया त्याग का मतलब जो जल्दी बिस्तर छोड़ करके बाहर आ जाते हैं उनको सर्दी नहीं सताती है। जो लोग ताजे पानी में नहाते हैं उनको सर्दी नहीं सताती है। इतना तो हम अपने रहन सहन में बदलाव लाएंगे, साथ ही करेंगे कुछ यौगिक क्रियाएं। लेकिन एक बात देखो, ये मत सोचना कि गुरुजी ने बताया कि ताजे पानी में नहाना है तो पानी में घुस जाएं एकदम से। इसका तरीका होता है, नहाना भी हमें कैसे चाहिए, सर्दी में कैसे नहाएं, ये खास तौर से ध्यान रखें। कहा जाता है कि शीर्षास्त्र नहाना। जो व्यक्ति सिर से नहाना शुरू करता है उसको सर्दी, नज़ला, जुकाम कभी नहीं सताते हैं। आप जब नहाने के लिए जाएं तो पहले आप सिर को ठंडा पानी डालें, सिर को डालें, मुंह को डालें, और फिर उसके बाद बाकी शरीर को आप नहलाएं, तो आप सर्दी के प्रकोप से बचे रहेंगे। इसके साथ साथ करने हैं यौगिक क्रियाएं, क्योंकि हमने कहा कि तपः यानी हमारी सहिष्णुता बढ़ जानी चाहिए। सहिष्णुता बढ़ाने के लिए तपश्चर्या जरूरी है। आइए हम आज योग की वो क्रियाएं करते हैं जो सर्दी को हमसे बहुत दूर भगा देगी, वरना तो फिर डर डर कर हम सर्दी से दूर भागते हैं और बिस्तर में छुप जाते हैं। छुपने की जरूरत नहीं है, आप एक सिंगल शर्ट में रह करके भी अपने सर्दियों को बिता सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे करते हैं इन यौगिक क्रियाओं को, जो सर्दी का निश्चित इलाज है। क्योंकि सर्दी से जो रोग हमें होते हैं, एक तो कार्यक्षमता तो प्रभावित होती है, जीवनी शक्ति तो घटती है,
साथ ही अनेक रोग हो जाते हैं। कफ संबंधी रोग का उपद्रव सर्दी में ज्यादा होता है, तो इससे हमारे वात, कफ, पित्त का संतुलन रहेगा और यहाँ तक कि जो सर्दी की वजह से हमें खांसी, नज़ला, जुकाम और बुखार तक की टेंडेंसी हो जाती है, कंपन होता है, उन सब से हम छुटकारा पा सकते हैं। इसमें हम जो शुरुआत करेंगे वो करेंगे विरेचन क्रिया से। ठीक ठीक से समझते रहें, साथ साथ करते रहें और योगाभ्यास को अपनाएंगे तो विद्या आपकी हो जाएगी, आपका इस पर अधिकार हो जाएगा। करते हैं विरेचन क्रिया। इसको हम 3 स्टेप्स में करेंगे। पहले खड़े होकर के, और खड़े होकर के भी जिन लोगों की कमर में प्रॉब्लम ना हो या घुटनों में प्रॉब्लम ना हो या जो अस्थमा के रोगी ना हो, जो हृदय के रोगी ना हो, वो इसको पहले स्टेप को जंप करके भी कर सकते हैं। आप पहले साधारण देखें, दूसरी बार जंप करके देखें। स्थिति ये कि आप पैर मिलाकर के खड़े हुए हैं, एड़ी पंजे मिले हुए हैं, आपकी बाजू रिब्स से सटी हुई है, कोहनी राइट एंगल पर मुड़ी हुई है, मुट्ठियां बंधी हुई हैं। चेहरे पर कोई तनाव नहीं लाना है, प्रेशर देने में कोई अनावश्यक टेंशन नहीं लेनी है। योगाभ्यास का ये याद रखना कि मजा है, सजा नहीं है। आइए शुरुआत करते हैं। जब पंख उठेंगे, यानी जब कोहनियां ऊंची उठेंगी तो सांस भरेंगे, और फिर जब कोहनी नीचे आकर के बगल से बाजू छुएगा तो इसमें सांस छूट जाएगा। श्वास की आवाज होनी चाहिए। जब आपने कोहनी उठाई, सांस भर गया, जब छूटा तो वापस, है ना, ऐसे। तो इस प्रकार से श्वास छूटने में पूरा प्रेशर दें, भरने में कोई आवाज नहीं सुनाई दे रही है। आप देख रहे हैं कि भरने में आवाज नहीं थी, सांस छोड़ने में आवाज आ रही थी। यह है विरेचन क्रिया का पहला स्टेप जो आपने किया। इसी क्रिया को मैंने कहा कि आप जंप करके भी कर सकते हैं। तो जंप करके कैसे करना है कि जब उछलेंगे तो सांस भरेगा, जब पैर और हाथ वापस आएंगे तो सांस छूटेगा। सांस भीम जरा ठीक से लेके दिखाएं। ये पैर मिले ही रहते, सिंपल हॉपिंग करते हैं हम, जैसे फुदकते हैं, फुदकने वाला काम इसमें होना चाहिए। रुक जाए। दूसरा स्टेप हम लेते हैं बैठ करके। आप किसी भी सुखपूर्वक आसन में बैठ जाइएगा। कोई जरूरी नहीं है कि वो पद्मासन ही हो। आप सुख आसन में बैठे, पद्मासन में बैठे, गुप्त आसन में बैठे, भद्रासन में बैठे, स्वस्तिक आसन में बैठे, किसी भी क्रॉस लेग पोजीशन में बैठे। और यह अगर नहीं बैठ सकते हैं तो फिर वज्र आसन में बैठे। इस तरह से बैठ करके हम दाहिने हाथ से दाहिने स्वर को कंट्रोल कर लेते हैं, यानी दाहिना स्वर बंद कर लेते हैं, बायां स्वर खुला रहेगा। जो काम हम दोनों से कर रहे थे वो केवल बाईं तरफ से करना है। इसे बंद किया, दूसरा स्वर खुला रहेगा और इस तरह से। इसमें पेट को भी ढीला रखिए, कंधों को ढीला रखिए। कोई प्रेशर लेने में नहीं लेना है, श्वास छोड़ने में प्रेशर एक्सरसाइज करना है। अपना स्टैंडर्ड बनाए, जैसे हमने खड़े होकर के किया था, तो अपना स्टैंडर्ड बनाया कि मैं 20-20 सांस के 5 राउंड लूंगा। धीरे धीरे आपकी क्षमता बढ़ती है, 25 सांस करिए, 30 सांस करिए, 50 सांस करिए। मैं प्रतिदिन 100 सांस का 1 राउंड लेता हूँ। लेकिन आप मत सोचना कि गुरुजी 100 सांस का लेते हैं तो हम भी आज से ही 100 सांस का करेंगे। नहीं, आपको अभी थोड़ा समय लगेगा। आरंभ 20 से करिए, क्योंकि विद्या के साथ यह है कि अभ्यास को वैराग्य से जोड़ करके अभ्यास करना चाहिए। यानी आप अभ्यास करिए, लेकिन वैराग्य का मतलब उसके तत्काल फल पे मत जाओ। आपको पता है कि फल तो बढ़िया होना ही होना है, तो इसलिए मन अभ्यास में लगाइएगा। इसी तरह से फिर हम बाएं स्वर को बंद कर लेंगे और दाहिने स्वर से श्वास छोड़ने की प्रक्रिया चलेगी। कंधे ढीले, पेट ढीला, जबड़ा आपका ढीला, चेहरे पर कोई टेंशन नहीं, केवल श्वास को छोड़ने पर आपको फोर्स लगानी है। श्वास छोड़ने की आवाज आनी चाहिए। इसका भी उसी तरह से 20 सांस का 1 राउंड बनाइए और धीरे धीरे बढ़ाते जाएं, क्योंकि यात्रा उसको कहते हैं जिसमें निरंतरता होती है। अगर आपने आज 100 सांस कर लिए, पता चला कि पसलियों में दुखन हो गई है, तो उसको करने से क्या फायदा। आप उतना करें जितना आप रेगुलर कर सकें। अपने समय विभाजन में आपको कोई दिक्कत ना हो। आपके घर की जिम्मेदारी, दफ्तर की जिम्मेदारी, दुकान की जिम्मेदारी, इंडस्ट्री की जिम्मेदारी डिस्टर्ब ना हो। योगाभ्यास करने से आपकी जो क्षमता है वो बढ़नी चाहिए, घटनी नहीं चाहिए। आपका व्यवधान नहीं होना चाहिए। ये हुआ दूसरा स्टेप। इसके बाद हम लेते हैं तीसरा स्टेप। तीसरे स्टेप में एक बार बाएं स्वर से सांस को छोड़ना और उसी से लेना।
फिर ऐसे ही एक बार दाहिने स्वर से सांस को छोड़ना और उसी से लेना। इस प्रकार हमारी प्रक्रिया चलती है ना। मैं आपको एक बार करके दिखाता हूं। अच्छे बैठे। इस तरह से, यानी जैसे आपने 20 का राउंड बनाया था तो इसमें 40 करोगे तब दोनों तरफ जो है 20-20 हो जाएगा। तो हमने 3 स्टेप सीखे विरेचन क्रिया के, जिसमें पहले स्टेप में खड़े होकर के, दूसरे स्टेप में बैठ करके और तीसरे स्टेप में बैठे बैठे ही दोनों स्वरों से। इसके बाद हम लेते हैं सर्वांग पुष्टि। इन सारे अंगों में आपके ब्लड का सर्कुलेशन खुल जाए, आपका पूरा नर्वस सिस्टम, क्योंकि सर्वांग का मतलब है हमारे सारे अंग इसमें आ जाते हैं, चाहे वो मस्कुलर ऑर्गन्स है, चाहे हमारे स्केलेटन संबंधी है, चाहे नर्वस है, चाहे डाइजेस्टिव है, चाहे रिप्रोडक्टिव है, एनी ऑर्गन इसमें जो है अफेक्टेड होता है। तो इसमें क्या करते हैं कि कंधों से दुगना चौड़ा पैर खोल के खड़े होते हैं और पैर को ऐसा मजबूती से चिपका देते हैं जैसे छिपकली अगर उल्टी भी छत पे चिपकी हुई है तो गिरेगी नहीं। तो इतना एयर टाइट करके पैर को चिपका दीजिए। फिर श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊंचा उठाइएगा, क्रॉस कर लीजिएगा ऐसे, कानों से चिपक जाएगी बाजू आपकी। ध्यान से देखें, ध्यान से समझें और धैर्यपूर्वक अभ्यास करें। सांस छोड़ते हुए आगे की तरफ झुकना, श्वास भरते हुए बाईं तरफ से उठना शुरू करेंगे। जितना हो सके बड़ा राउंड लेना है, पीछे की तरफ भी झुकना है और फिर सांस छोड़ते हुए दाहिनी तरफ से बिल्कुल आगे सेंटर तक आ जाएंगे जहां से हमने शुरू किया था। अब यहीं से फिर हम रिवर्स साइकिल चलाते हैं, यानी दाहिनी तरफ से शुरू करेंगे, सांस भरते हुए उठेंगे और जब झुकना शुरू होगा तो सांस छोड़ते हुए झुकते जाएंगे और आगे सेंटर में आते आते तक पूरा सांस छूट जाएगा। इसका नाम है सर्वांग पुष्टि। नाम से स्पष्ट है, योग में सारी क्रियाएं यथा नाम तथा गुणा। दीर्घायु देने वाला आसन सर्पासन, जैसे सांप की लंबी आयु ऐसे है। जैसे फ्लेक्सिबिलिटी के लिए यानी रीढ़ की ताकत के लिए सबसे अच्छा आसन सर्पासन, जैसे सांप की रीढ़ में ताकत होती है ऐसे हमारी रीढ़ में ताकत। ऐसे ही सर्वांग पुष्टि का अर्थ है कि सारे अंगों को पुष्ट करने वाली क्रिया। तो हमने सर्वांग पुष्टि किया। सर्वांग पुष्टि के बाद इसके आप 5 से 10 बार के 3 राउंड ले सकते हैं। यानी आपने 5 बार दाईं तरफ, 5 बार बाईं तरफ ऐसा किया, फिर रिलैक्स कर लिया। क्योंकि ये बात हमने पिछले श्रृंखला में आपको बता दी है कि अभ्यास के साथ विश्राम बहुत जरूरी है। और विश्राम कितना होना चाहिए कि आप बिना थके अपने अभ्यास को जारी रख सकें, ये ध्यान रखना है। इसके बाद हम लेंगे इंजन दौड़। इंजन दौड़ नाम से ही पता है, और वो दौड़ भी कैसी, स्टीम इंजन वाली। स्टीम इंजन में आपने देखा होगा एक सिलेंडर के अंदर पिस्टन मूवमेंट करता है, तो इसमें वो वाला मूवमेंट हमें करना होता है और इट इज हीट जनरेटिंग प्रोसेस। सब कुछ हमारे भीतर है, हमारे अंदर शीतलता भी है, हमारे अंदर अग्नि भी है। तो हम अपने भीतर की जो अग्नि है उसको प्रदीप्त कर देते हैं इस इंजन दौड़ और सर्वांग पुष्टि और विरेचन क्रिया के माध्यम से। पैरों को इस प्रकार से रखेंगे कि दाहिना पैर राइट एंगल पर फोल्ड हो जाएगा और दाहिना ही बाजू राइट एंगल पर फोल्ड हो जाएगा, इस प्रकार से। दूसरा हाथ और दूसरा पैर यानी बायां हाथ और बायां पैर बिल्कुल सीधा है। अब हमें जंप करके स्टेप चेंज करना है और एकदम सांस छोड़ना है। जैसे ही पिस्टन सिलेंडर के भीतर चलता है तो एकदम से स्टीम निकलती है और उससे आपकी गाड़ी चुक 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 चलनी शुरू हो जाती है। तो इस तरह से ये मूवमेंट देखिए, जैसे स्टेप चेंज हो तो सांस जोर से छूटे। इस क्रिया को खास तौर से जो हृदय रोगी हैं और जो अस्थमा के रोगी हैं और जो लंबर बैक पेन, लुम्बर पेन जिनको होता है या जिनकी स्लिप डिस्क है, मतलब वो लोग इसको अवॉइड करते हैं। बाकी सब लोग इस क्रिया को कर सकते हैं। ये हुआ हमारा इंजन दौड़। इंजन दौड़ के बाद में हम करेंगे, क्योंकि हीट हमें कहां से मिलती है, वो मिलती है हमको सूर्य से।
सन इज द श्योर शेल्टर एंड द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी। ऊर्जा के लिए हमें उसकी शरण में जाना पड़ता है, क्योंकि वही सोर्स है जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। सूर्य नमस्कार को नियमित करने वाले साधकों को मंत्रों के साथ करना चाहिए। इसमें मोक्षायतन योगाश्रम में 16 हिस्सों में इसको बांटा गया है, ताकि ये बिल्कुल रिस्क फ्री अभ्यास हो जाए। इसमें 4 स्टेप्स जो है जोड़े गए हैं सूर्य नमस्कार की स्थितियों में। केवल स्टेप का अंतर है, और इसी में हम चंद्र नमस्कार का भी लाभ ले सकते हैं। मंत्रों के साथ में चंद्र नमस्कार के मंत्र बोले जाते हैं और चंद्र नमस्कार के स्टेप किए जाते हैं। सूर्य नमस्कार में सूर्य नमस्कार के मंत्र बोले जाते हैं और सूर्य नमस्कार वाले स्टेप लिए जाते हैं। सूर्य नमस्कार करने के लिए हम, पहली बात है कि जिसको नमस्कार करते हैं उसकी ओर मुंह करके खड़े होने चाहिए। इट इज नॉट मेयरली फिजिकल एक्सरसाइज। योग में जितनी भी क्रियाएं हैं मेरे साधकों, वो मनोयोग से होने वाली क्रियाएं हैं। अगर वो केवल शारीरिक क्रियाएं हों तो वो सिर्फ कसरत है। जब हम मनोयोग से उसको करते हैं तो वो योग हो जाता है, मन और तन का योग होकर के ध्यान की अवस्था आने लगती है। तो योगाभ्यास को ध्यान पूर्वक, और बस जहां ध्यान वहीं सवेरा, जहां ध्यान वहीं रोशनी। आप ध्यान से रसोई में काम करें, आप ध्यान से अपनी मशीन पर काम करें, आप ध्यान से पढ़ें, आप ध्यान से चित्रकारी करें, आप ध्यान पूर्वक चलें, तो बस रोशनी रहेगी, दुर्घटना नहीं होंगी, कार्य में परफेक्शन होगा। इसी तरह से सूर्य नमस्कार को भी ध्यान पूर्वक करना है। सीधे बैठें तो सीधे खड़े होंगे, सूर्य की ओर मुंह करके खड़े होंगे। जिनको नमस्ते करते हैं उनकी तरफ मुंह करके। ऐसा नहीं होगा दादाजी की तरफ से कमर कर ली और कह रहे हैं दादाजी प्रणाम, ऐसा थोड़ी होता है। जिनको प्रणाम कर रहे हैं उनकी तरफ देखो, ताकि उसका प्रभाव आपके ऊपर हो। सूर्य की तरफ पीठ करोगे उसका अलग प्रभाव है। नियम है कि सूर्य की तरफ पीठ कब करनी चाहिए, सूर्य की तरफ मुख कब करना चाहिए। उगते हुए सूर्य की तरफ हमेशा मुख करें। अथर्ववेद ये कहता है कि जो व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके सूर्य का दर्शन करता है और सूर्य की ओर अभिमुख होकर के उसका अभिवादन करता है, यानी सूर्य नमस्कार करता है, तो उसको हृदय रोग के लिए कभी डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता। इसके बारे में हम हृदय रोग वाले श्रृंखला में बताएंगे कि हृदय रोगियों को किस प्रकार सूर्य का सेवन करना चाहिए। इसी तरह से जो दोपहर का सूर्य है उसको पीठ पर सेवन करने का विधान है कि उसको पीठ पर लिया जाना चाहिए, और ढलते सूर्य को तो कोई नमस्कार करता ही नहीं है। तो इसलिए सायंकाल में सूर्य नमस्कार का कोई विधान नहीं है, लेकिन कसरत के रूप में बंद कमरे में आप इसको कभी भी कर सकते हैं। तो हम कर रहे हैं सूर्य नमस्कार। जो ऊर्जा लेना है तो उसमें सूर्य का सामने होना जरूरी है। और सबसे बड़ी चीज क्या है कि हमारा ध्यान हमारी नाभि पर होना चाहिए। रावण का अमृत कुंड कहाँ था पूरी दुनिया जानती है, नाभि में था। तो नाभि आत्मा है, नाभि केंद्र है, नाभि वो मणिपुर चक्र है जहां हम सीधे सीधे सूर्य से ऊर्जा को धारण कर सकते हैं। इसके लिए आवाहन मंत्र बोलते हैं। अकाल मृत्यु हरणम सर्व व्याधि विनाशनम सूर्य पादोदकम तीर्थम जठरे धारयाम। मैं सूर्य को जठर में धारण करता हूं। आप कभी बाथरूम में जाते होंगे, रोज ही जाते हैं, नहाते भी रोज ही होंगे। ये अलग बात है, सर्दी में कुछ लोग 10-15 दिन बाद नहाते हो, लेकिन ये अच्छी बात नहीं है। आपको प्रतिदिन स्नान करना चाहिए। सर्दी से जितना डर करके बैठेंगे सर्दी उतना ही सताएगी। दुनिया में जिससे भी डरोगे वही आपको सताना शुरू कर देगा। डर खत्म हो जाना चाहिए। योगी डरता थोड़ा ही है। तो आप देखते हैं जब नहाने के लिए जाते हैं तो नाभि में कुछ रखा हुआ मिलता है आपको, कॉटन रखी हुई मिलती है। कौन रख जाता है उसको, कभी सोचा? नहीं। ये कॉटन आपके बनियान से छीनी है आपकी नाभि ने, क्योंकि कॉटन प्रकृति के बहुत करीब चीज है, कपास है नहीं। तो नाभि जो है वो उसको अपनी ओर खींच लेती है। नाभि का काम ही सक करना है। सूर्य से सीधे सीधे ऊर्जा हम नाभि के माध्यम से ले सकते हैं, लेकिन हमने नाभि के को ऐसा कर दिया कि नाभि ढूंढे नहीं पाती है। बहुत से लोग जिनकी नाभ दिख जाती है आश्रम में आते हैं। जब आश्रम में आते हैं तो हम उनकी नाभ ढूंढते हैं, नाभ नहीं मिलती, फिर हमें नाप करके देखना पड़ता है कि इसकी नाभ जो है कहाँ हो सकती है, क्योंकि पेट पर इतनी चर्बी चढ़ गई कि उसे ढूंढे हाथ ही अंदर नहीं धंसता है। तो नाभि खो गई, उसकी जीवनी शक्ति का स्रोत खो गया। ऐसा नहीं होना चाहिए। सूर्य नमस्कार करेंगे तो हमारी नाभि जागृत रहेगी, क्योंकि नाभि से ही हम ऊर्जा लेते हैं। तो सूर्य की ओर हमने मुंह किया ऊर्जा लेकर लेने के लिए, और बोला ये मंत्र, अकाल मृत्यु हरणम सर्वव्याधि विनाशनम
सूर्यपादोदकम तीर्थम जठरे धारयाम्यहम। ये करके फिर हम सूर्य नमस्कार करते हैं। पहला स्टेप प्रार्थना की स्थिति। दूसरे स्टेप में हाथों को सांस भरते हुए ऊंचा उठाना। तीसरे स्टेप में सांस छोड़ते हुए आगे झुकते जाना। चौथे स्टेप में दाहिने पैर को पीछे ले जाना। चौथे स्टेप में दाहिने पैर को पीछे ले जाना, हथेली जमीन पर, कोहनी सीधी। पांचवें स्टेप में दोनों हाथों को ऊंचा उठाना। छठा स्टेप हाथ वापस, सांस छोड़ते हुए। सातवां स्टेप दूसरा पैर भी पीछे, सांस भरते हुए। आठवें स्टेप में साष्टांग प्रणाम। 8 अंग, दोनों पंजे, दोनों घुटने, दोनों हथेलियां, माथा और सीना जमीन पर। 9वें स्टेप में चेहरा ऊंचा और पूरा बदन सीधा ऊंचा हो जाए, ऊर्ध्वमुखी श्वानासन की तरह। फिर 10वें स्टेप में हिप्स ऊंचे और पैरों के पंजों को देखना। 11वें स्टेप में जो पैर पीछे ले गए थे, दाहिना पैर, उसी को आगे लाना। 12वें स्टेप में दोनों हाथ ऊंचे, सांस भरते हुए। 13वें स्टेप में सांस छोड़ते हुए। 14वें स्टेप में दूसरा पैर भी आगे, हेड डाउन, कोशिश ये कि माथा घुटने से छुए। 15वें स्टेप में सांस भरते हुए हाथों को ऊंचा, पूरा बदन ऊंचा खींचे और थोड़ा पीछे झुकने की कोशिश। 16वें स्टेप में प्रार्थना की मुद्रा और सूर्य नारायण के प्रभा मंडल पर ध्यान। सूर्य के ऊर्जावान स्वरूप पर, सूर्य के तपोमय स्वरूप पर, सूर्य के प्रकाशमान स्वरूप पर, दैदीप्यमान स्वरूप पर, वीर्यवान स्वरूप पर हम ध्यान लगाएं। जैसा ध्यान करेंगे वैसा हम बनते चले जाएंगे, ओजस्वी, तेजस्वी, प्रकाशमान, दमकते हुए। ये हुआ सूर्य नमस्कार। योग साधना में शीत निवारण के लिए जो हम कार्यक्रम श्रृंखला आपको दे रहे हैं, वो आज इतना ही पर्याप्त नहीं है। ये सिलसिला जारी रहेगा। अगले अंक में हम सर्दी से छुटकारा पाने के लिए और कौन कौन सी क्रियाएं की जानी चाहिए और क्या क्या आहार लिए जाने चाहिए, इस बात के बारे में बताएंगे। परमेश्वर की इस दुनिया में हर मौसम की अपनी खूबसूरती है और इसीलिए कहा गया है कि क्षणे क्षणे नवताम उपैति तदैव रूपम रमणीयताया। प्रति क्षण परिवर्तन है परमात्मा की दुनिया में। हर चीज गतिमान है क्योंकि ऊर्जा का भंडार है पूरा विश्व। परमेश्वर की ऊर्जा समूची दुनिया में व्याप्त है और क्योंकि वो परिवर्तनशील है, वो गतिशील है, इसीलिए उसमें सौंदर्य है। लेकिन अगर हम सर्दी में जकड़ करके बैठ जाएं, जुड़ करके बैठ जाएं, निष्क्रियता हमारे जीवन में आ जाए, तो समझो कि हमारे जीवनी शक्ति का ह्रास शुरू हो गया। हम चले हैं योग की राह पर, योग की डगर पर, तो हमें प्रकृति के इन सभी मौसमों का, सर्दी का, गर्मी का, बरसात का, अपने तपोमय जीवन के द्वारा आनंद लेना है। ना हमें गर्मी सताएगी, ना हमें सर्दी सताएगी। हम सर्दी में भी आनंद लेंगे, गर्मी में भी आनंद लेंगे और वर्षा में भी। तो ये सिलसिला जो शुरू किया गया था कि सर्दी में हम कैसे अपने आप को एकोमोडेट करें इस प्रकृति माँ के साथ में, कि प्रकृति हमारी माँ है, वो डराती थोड़ी है, वो हमें काबिल बनाती है। तो उसमें कुछ क्रियाएं बताई गई थी, उसको हम आज आगे बढ़ाते हुए चलते हैं। क्योंकि अग्नि ताप करके भी आप अपने शरीर को आराम देते हैं, लेकिन जैसे आग के पास से हटे आपको ठंड सताने लगती है। लेकिन अगर भीतर की अग्नि को जगा ले तो फिर आपको कोई चिंता नहीं है। अग्निसार क्रिया के लिए दोनों पैरों को कंधों की चौड़ाई में खोल करके खड़े होना है। दोनों हाथों को घुटनों पर टिका देंगे ताकि कमर की टेंशन खत्म हो जाए, पेट की टेंशन खत्म हो जाए। बस अब सांस को नाक से बाहर छोड़ देना और खाली पेट को, जो पीठ से छू गया है सांस छोड़ने की वजह से, उस खाली पेट को भीतर बाहर हिलाना है। जैसे आप बाजार से अपने किसी थैले में आटा चीनी ले आए तो उसे रिता करके उसको आप फिर झाड़ करके खाली कर देते हैं। ऐसे झाड़ करके हमारा पेट जो है वो साफ हो जाए और ये जो कंट्रैक्शन और एक्सपेंशन है नेवल का, नाभि का, इससे हमारी जो ऊर्जा चक्र है, मणिपुर चक्र, वो जागृत हो उठे। एक सांस में जितना कर सकते हैं उतना करें। आप अगर सुखपूर्वक 40 बार कर सकते हैं, 30 बार कर सकते हैं, उतना करिएगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि उसको आप 100 बार करें, जितना आपकी सामर्थ्य हो। फिर लगे कि अब आप सांस अधिक देर नहीं रोक पाएंगे तो पेट को ढीला छोड़ दीजिए और नॉर्मल सांस ले लीजिएगा। ऐसे ही इसके 5 से 10 राउंड प्रतिदिन करने चाहिए। लेकिन मैंने कहा कि जितना रेगुलर हो सके करिएगा उतना ही।
अगर आप 5 राउंड करके आपका समय लगता है कि इतना समय काफ़ी है, तो उतना ही उसको नियम में बना करके रखिए। लेकिन ऐसा नहीं कि एक बार 5 राउंड कर लिया फिर 3 दिन हमने किया ही नहीं, ये गड़बड़ हो जाती है। तो जितना हो उतना रेगुलर। ये हुई हमारी अग्निसार क्रिया। जठराग्नि को प्रदीप्त करने वाली है, भूख बढ़ाने वाली है, कमर को छोटा करने वाली है और हमारे मणिपुर चक्र को, जो अमृत कुंड है, उसको जागृत करने वाली है। इसके बाद हम लेते हैं कूर्म आसन। कूर्म आसन आपने जाना, कछुए को बोलते हैं कूर्म। तो कछुआ की जैसे पीठ होती है और वो अपने सारे अंग समेट लेता है उसके भीतर, उस प्रकार से हमें बैठना होता है। कूर्म आसन के लिए दोनों हाथों की कोहनियों को आपस में मिलाते हैं वज्रासन में बैठ करके, और दोनों कोहनियों को नाभि के दाएं बाएं गड़ा लिया जाता है, यानी नाभि पूरी तरह से कोहनियों से ढक जाती है इस तरह से। और श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ झुकते जाएं, लेकिन कोहनी यही नाभि के साथ ही सटी रहेगी, मुट्ठियां इस प्रकार से बनी रहेंगी। सिर को भी इसमें ढीला लटका दिया जाता है, यानी बिल्कुल कछुआ आप बन जाएंगे। पीठ आपकी दिखाई दे रही है, बाकी सारे आपके पैर भी, आपके हाथ भी, आपका चेहरा भी, वो सारा भीतर छिप गया है। इस अवस्था में बैठे रहना और श्वास को चलते रहने देना। श्वास चलता रहेगा नॉर्मल। कुछ देर में आप महसूस करेंगे आके आपके चेहरे पर और आपके कानों पर कुछ तपिश सी महसूस होने लगी है। कान इसमें गरम गरम से महसूस होने लगेंगे। ये भी हो सकता है अगर ठीक से करें तो कान लाल हो जाएंगे, लेकिन बस उसके बाद आप फिर सीधे होकर के बैठ जाएंगे। 2 मिनट नॉर्मल सांस लेकर के इसको आप एक आध बार फिर दोहरा सकते हैं। बस अति नहीं करना है, इसका अभ्यास आप प्रतिदिन करिएगा। और कूर्म आसन के साथ ही फिर हम एक और आसन लेते हैं, मंडूक आसन। मंडूक आसन मेंढक के नाम से जुड़ा हुआ है। आपने, अगर विज्ञान के विद्यार्थी आप हैं तो आप जानते होंगे कि मेंढक वो जंतु है जो 6 महीने हाइबरनेशन पीरियड में, यानी शिशिर सुप्तावस्था में पड़ा रहता है, कुछ नहीं करता है। एक स्थिति में बस बेचारा दुबका पड़ा है भीतर मिट्टी में, गुफा में चला जाता है। आप उसको निकाल करके देखेंगे ना, उसका वजन कम होता है ना उसकी फुर्ती कम होती है, वो फिर आप अपने गति से चलने लगता है। तो हाइबरनेशन पीरियड में जिस तरह से मंडूक अपने आप को सुरक्षित रखते हुए स्वस्थ रहता है, सर्दी से बचा रहता है, उसी प्रकार से हम इस क्रिया का लाभ लेते हैं। मंडूक आसन में जैसे आपकी नाभि है, एक भंवर बनी है नाभि में, इसी तरह से जब आप अंगूठे को अंदर ले करके और उंगलियों से इसको दबा लेते हैं तो ये भंवर जैसी आकृति यहाँ भी बन जाती है। तो आप इस भंवर वाली आकृति को नाभि के ऊपर, यानी नाभि वाली भंवर और अंगूठे वाली, मुट्ठी वाली भंवर आपस में मिल जाए, इस अवस्था में बैठना और बाईं हथेली से सामने से ऐसे ढक लिया जाए इसको, जैसे भीम भी करके दिखा रहे हैं आपको। तो इस तरह से बैठेंगे, वज्रासन में ही बैठेंगे और फिर जू के त्यों आगे झुकेंगे तो आपकी हथेली पर सपोर्ट मिलेगी और आपकी जो मुट्ठी है वो पूरी तरह से नाभि केंद्र में गड़ जाएगी। इस अवस्था में आप बैठे। लेकिन मेंढक को आपने देखा होगा, उसका चेहरा ऊंचा रहता है। जब भी वो बैठा होगा, जिस अवस्था में भी होगा, लेकिन उसका फेस अप होगा। तो क्योंकि आसन जिस जीव के नाम पर है उसी की आकृति हमको लेनी आती है। यहाँ तक कि मुद्राओं में भी अगर हम मुद्राएं कुछ लेते हैं तो वो भी जिस तरह की व्याख्या दी गई उसी आकार में हमारी मुद्राएं चली जाती हैं। हमारे मन की स्थिति भी उस तरह की हो जाती है और हम उनके सारे बेनिफिट्स ड्रॉ कर लेते हैं, ले लेते हैं। तो मंडूक आसन में मुट्ठी नाभि में दबी हुई है और कमर नीची है, चेहरा ऊंचा है। इस अवस्था में रुके हुए श्वास चलता रहता है। फिर जितनी देर आप रुक सके सुखपूर्वक रुकिए, फिर वापस वज्रासन में सीधे बैठ जाइएगा और रिलैक्स करिएगा। यह हुआ मंडूक आसन। आपने देखा होगा कि जब आपको सर्दी भी लगती है तो आप क्या करते हैं, आप रजाई में रहते हुए भी घुटने मोड़ लेते हैं, अपने घुटने पेट में दे लेते हैं। अनजाने में आप कूर्म आसन और मंडूक आसन करने लगते हैं। लेकिन जब आपको पता चल जाए कि यौगिक क्रिया के तरीके से जब इसको करेंगे तो हमें क्या फायदा होना है, तो फिर आप अंदाजा लगाएंगे कि उस तरह लेटने में निष्क्रियता है, इस तरह लेटने में जीवन है, जीवनी शक्ति की वृद्धि हमारी होगी। इसके बाद हम लेते हैं द्विपाद हस्त चालन। द्विपाद हस्त चालन में कमर के बल लेट जाते हैं, क्योंकि सर्दी का मौसम वो मौसम है
जिसमें बाहर पार्क में जाना, दौड़ लगाने जाना, इसके लिए डॉक्टर्स भी मना कर देते हैं, क्योंकि फॉग बढ़ता है और ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल में कम हो जाती है, जिसकी वजह से खास तौर से श्वास के रोगियों को, हाई ब्लड प्रेशर के रोगियों को, हृदय रोगियों को प्राण घातक खतरा रहता है। तो योगाभ्यास किसी रिस्क में आपको नहीं ले जाता। योग दर्शन भी एक निश्चित समय में साधकों को गुफा में बैठा देता है कि आप गुफा में बैठिएगा। गुफाओं की जब हम व्याख्या करने लगेंगे तो वो विषय बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि गुफा में बैठना यानी अपनी शक्ति को सही तरीके से संचित करना एक तरीका है उसका। तो ऐसे ही, क्योंकि डॉक्टर्स ने भी कहा कि फॉग में दौड़ मत लगाइएगा, लेकिन घर में निकम्मा होने के लिए किसी डॉक्टर ने नहीं कहा। उन्होंने भी कहा कि घर में रह करके, खुली खिड़की करके, खुले दरवाजे करके आप अपना अभ्यास जारी रखिए। देखिए, द्विपाद हस्त चालन में हम कंपनी बाग में भले ही नहीं दौड़ रहे, लेकिन हम लेटे लेटे दौड़ने वाला काम कर सकते हैं। बिल्कुल जैसे बच्चा द्विपाद हस्त चालन करता है, बाल मचलन होती है, उसी तरीके से सिलसिला चलेगा। फ्री ब्रीदिंग और पैरों को एकदम पूरा पेडलिंग करना है, जैसे कि आप दौड़े चले जा रहे हैं। हाथ साथ साथ चलेंगे, आपके पूरे मूवमेंट्स जो हैं इसमें बने रहेंगे। फ्री ब्रीदिंग के साथ में इसको आप शुरू करें और फिर धीरे धीरे इसकी स्पीड भी आप बढ़ाते रह सकते हैं। मतलब जो नियमित अभ्यास करेगा वो तो भाई टॉप गियर में डाल देगा गाड़ी किसी न किसी दिन। तो टॉप गियर में अगर पहले ही दिन डाल दोगे तो पता चलेगा इंजन ही आपका खराब हो गया। तो वो काम नहीं करना है। गाड़ी को धीरे धीरे चलाइए, जब वो रेस ले जाए ठीक से, फिर आप टॉप गियर में डाल दीजिए उसको। और उसके बाद प्रयत्न शैथिल्यम। प्रयत्न शैथिल्यम का मतलब कि हमारा प्रयत्न अब विराम ले रहा है, अब सहज हो रहे हैं और दोबारा से रिगेन कर रहे हैं। इतना काम करने के बाद लास्ट में हम करते हैं गत्यमान हलासन। गत्यमान हलासन के लिए पैरों को मिला लेंगे, हथेली जंघाओं के पास टिका देंगे, श्वास भरना और पैरों को सिर की तरफ लाना, जमीन तक, यहाँ सांस छोड़ देना। फिर श्वास भरते हुए पैरों को वापस ले जाना, हाथों को सिर की तरफ लाना और उठ करके पैरों को छूना, माथा घुटने से छुए, सांस छोड़ दे। फिर सांस भरते हुए लेटना, पैरों को सिर की तरफ लाना और सांस छोड़ देना। फिर इसी तरह से सांस भरते हुए जाना, हाथों को सिर की तरफ लाना और उठ करके आगे पैरों की तरफ झुकते हुए सांस छोड़ देना। ये गत्यमान हलासन है। इसके आप 5 से 10 राउंड यानी 5 से 10 चक्र करने के बाद में उसके आप अपनी संख्या धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। इतना करना पर्याप्त नहीं है जब तक प्राण शक्ति न बढ़े। ये केवल शारीरिक शक्ति है, केंद्रों को जागृत करने के अभ्यास है, लेकिन जो प्राणायाम है वो प्राण का आयाम आपको देता है, आपको दीर्घ प्राण का देता है। और आपकी जो प्राणिक पावर है वो ही सबसे बड़ी रेजिस्टेंट पावर हुआ करती है। इसमें हम जो प्राणायाम करते हैं वो 2 प्राणायाम, खासतौर से सूर्य वेदी प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम। सूर्य वेदी, ये ध्यान रखना कि जो प्राणायाम बहुत बारी होता है कि हम सीख लेते हैं, आपने सीखा, आप कहेंगे कि हमने मोक्षायतन आश्रम और जो ये नक्षत्रा न्यूज़ चैनल है इसके प्रोग्राम में हमने देखा था, लेकिन आप उसको जारी करते रहते हैं। और यहाँ तक कि आपने सोचा भाई गुरुजी ने सिखाया, ठीक ही सिखाया होगा, अब जो जून के महीने में भी इनको करने लगेंगे तो उससे आपको नुकसान होगा। ये मैंने कहा कि शीत ऋतु के लिए अभ्यास है, तो सर्दी के बाद इसको अभ्यास करने की जरूरत नहीं है। जो लोग गर्मियों में भी भस्त्रिका प्राणायाम का और सूर्य वेदी प्राणायाम का अभ्यास करेंगे तो उनको फिर हाई ब्लड प्रेशर, नक्सीर फूटना, ऐसी तकलीफें शुरू हो जाती हैं, यानी रक्त के उपद्रव के दोष शुरू हो जाते हैं। तो उससे बचने के लिए क्योंकि गुरु जो करे वो नहीं करना चाहिए, गुरु जो कहे वो करना चाहिए। मेरे ख्याल से अब आप ठीक समझ रहे हैं। अब हम करते हैं शीत ऋतु के लिए, सिर्फ शीत ऋतु के लिए सूर्य वेदी प्राणायाम। पद्मासन में बैठे, जिनको पद्मासन नहीं है सुखासन में बैठे, नहीं है तो वज्रासन में बैठे, लेकिन अभ्यास जारी रखना, पद्मासन जरूर सीखना, क्योंकि पद्मासन के बिना प्राणायाम और ध्यान की सिद्धि नहीं होती है। इसलिए पद्मासन में बैठे, घुटने जमीन पर है, हिप्स जमीन पर है, कमर, गर्दन और सिर सीधे हैं। इस स्थिति में टिक रहे, यानी ऐसी स्थिति में बैठे और केवल एक काम करना है कि दाहिने हाथ के अनामिका से, ये रिंग फिंगर है, इसको अनामिका उंगली बोलते हैं, इससे बाएं स्वर को कंट्रोल कर लेंगे, यानी बायां स्वर बंद कर लिया जाएगा।
आंखें बंद कर लें, मन को शांत कर लें, अपने चेहरे को देखें, अपनी सुंदरता को देखें, क्योंकि ये परमात्मा की सुंदरता से रिफ्लेक्ट हो रहा है सब कुछ। अब दाहिने स्वर से, इसको हम, ये सूर्य स्वर है, दाहिने स्वर से पूरक करें, यानी श्वास भरते जाएं और बिना टूटे सांस बहना चाहिए। जैसे तेल की धारा बिना टूटे बहती है, ऐसे श्वास को भरिए। जब पूरा भर जाए तो फिर दोनों स्वर को थोड़ी देर के लिए बंद कर लीजिए। अपने सामर्थ्य के अनुसार 5 गिनने तक, 7 गिनने तक, 10 गिनने तक, या किसी एक मंत्र के मन में उच्चारण करने तक रोकिए और फिर बाएं स्वर से श्वास को छोड़ दीजिए। और छोड़ना भी उसी तरह से है, धीरे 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 धीरे। अब फिर से हम दाहिने ही स्वर से पूरक करेंगे। गलती मत कर लेना। अक्सर जो देखते हैं कि हमने टीवी में देखा अनुलोम विलोम हो रहा है तो हम उसको अनुलोम विलोम समझ लें, नहीं। एक एक जो स्टेप है उसका प्रभाव बहुत दूर तक पड़ता है। ये सूर्य बेधी प्राणायाम है, यानी सूर्य नाड़ी को जागृत करने के लिए, शरीर की हीट को बढ़ाने के लिए, सूर्य चक्र को तेज करने के लिए। तो इसमें हम केवल जो हमारा दाहिना स्वर है इससे पूरक करेंगे, थोड़ी देर श्वास को रोकेंगे और फिर बाएं स्वर से रेचक करेंगे। दाहिने से लेना, थोड़ी देर रोकना और फिर बाएं स्वर से छोड़ देना। तो इसको आप 3 राउंड से शुरू करके और 21 राउंड तक कर सकते हैं, यानी 21 बार तक इसको दोहरा सकते हैं। लास्ट प्राणायाम हम लेते हैं भस्त्रिका, यानी लोहार की धोकनी। जैसे लोहार धोकनी में वायु के माध्यम से इतनी तेजी के साथ में अग्नि प्रदीप्त करते हैं कि पूरी जो उनकी भट्टी है वो धधकने लगती है। इसी प्रकार से शरीर को दमकाने के लिए, ऊर्जा शक्ति को बढ़ाने के लिए और ध्यान की अवस्था को गहराने के लिए भस्त्रिका प्राणायाम कराया जाता है। हृदय रोगियों के लिए और श्वास के रोगियों के लिए यह मृत्यु को निमंत्रण है। इसलिए उन लोगों को इस प्राणायाम को देखा देखी बिल्कुल नहीं करना है। श्वास के रोगी और हृदय रोगी इससे नुकसान उठा जाएंगे। बाकी लोग, क्योंकि वो लोग जो सूर्यभेदी प्राणायाम बताया गया उसका अभ्यास करेंगे। जो स्वस्थ लोग हैं आपके और मेरे जैसे, वो इसको करेंगे। इसमें क्या करना है कि ज्ञान मुद्रा में बैठेंगे, जैसे भीम बैठे हुए हैं, अंगूठा और तर्जनी को मिला करके, कलाई को घुटनों पर टिका करके, श्वास को आराम से पूरा लंबा लीजिए और पूरा लंबा छोड़िए। पूरा लंबा लीजिए और पूरा लंबा छोड़िए। धीरे धीरे श्वास की स्पीड बढ़ती चली जाएगी, यानी फोर्स बढ़ती चली जाएगी और लंबाई छोटी होती चली जाएगी। श्वास की फोर्स बढ़ती जाएगी और लंबाई छोटी होती चली जाएगी। स्पीड बढ़ती जाती है और लंबाई छोटी होती चली जाती है। एक स्थिति ऐसी आएगी कि श्वास धोखनी की तरह से बहुत छोटा छोटा चलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आप उसी तरह से उसको थोड़ा थोड़ा सा लंबा करना शुरू करेंगे और फोर्स को घटाना शुरू करेंगे। धीरे धीरे फोर्स बिल्कुल कम हो जाएगी और श्वास पूरा लंबा आना शुरू हो जाएगा, जैसा आरंभ में था। इतना काम करने के बाद में फिर आप श्वास को पूरा भर करके अपने पूरे अस्तित्व में धारण करेंगे, यानी जैसे गुब्बारे में पूरी हवा भर के रुक जाए, इस तरह से अपने आप को प्राणवायु से संपन्न करके बैठना है। थोड़ी देर बाद जब लगे कि अब नहीं रोक पाऊंगा तो श्वास को नाक से छोड़ देंगे और शांत भाव से बैठे रहेंगे। ये एक राउंड हुआ भस्त्रिका प्राणायाम का। एक बार देखें आपको कैसे करना है।
इस प्राणायाम में खास तौर से ध्यान देने की बात है कि लास्ट में जब आप सांस छोड़ते हैं तो आंख खोलने की कोई जल्दी नहीं करना है, क्योंकि इसमें पूरे शरीर में प्राण का विस्तार हुआ होता है, पूरा शरीर अधिकतम प्राणवान होता है। इसलिए उस अवस्था में अगर हम आंखें खोलते हैं तो आंखों में लाल डोरे पड़ने का डर रहता है और कई बार इसमें सर दर्द भी हो सकता है। तो आज हमने जो क्रियाएं आपको बताई हैं उनको आप पूरे क्रम को अभ्यास में लाइएगा। लेकिन खाने में हमें क्या ध्यान रखना चाहिए इसका भी चिंता करनी ज़रूरी है, क्योंकि सर्दी में जो आहार है वो गर्मी में नहीं लिया जाता। आपको गर्मियों में मूंगफली याद नहीं आती, आपको गर्मियों में गुड़ की याद नहीं आती, आपको गर्मियों में तिल और गज्जक की याद नहीं आती। ये सर्दी के आहार हैं, इनको सर्दी में लीजिएगा। विशेष रूप से ड्राई फ्रूट्स का सेवन ज़रूर करिएगा। इसके साथ साथ जो तिल का प्रयोग है वो सर्दी के लिए बहुत अच्छा है। इसी तरह से छुआरे का प्रयोग है वो शीत ऋतु के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। ख़ासतौर से जो आप पेय यूज़ करते हैं, सर्दी गर्मी आप चाय ही पीते रहते हैं, ये कोई बात हुई भला? आपको सर्दी के अंदर जो ड्रिंक बनाना चाहिए अपना, उसमें लौंग का प्रयोग, उसमें अजवाइन का प्रयोग, उसमें मेथी का प्रयोग, उसमें दालचीनी का प्रयोग ज़रूरी है। इसके साथ साथ अदरक का आप भरपूर सेवन करें। ये आपके लिए शीत ऋतु के एकोमोडेट करने के साधन होंगे। तुलसी का पत्ता, अदरक, काली मिर्च, मुलैठी, बड़ी इलायची और लवंग, इनको आप पका करके उस जल का प्रयोग किया करें तो आपको सर्दी नज़दीक नहीं आएगी। इन अभ्यासों को लीजिएगा, ड्राई फ्रूट्स का सेवन करिएगा और साथ साथ मैंने बताया कि तिल का प्रयोग विशेष रूप से और छुआरे का प्रयोग इस मौसम में बहुत बहुत उपयोगी होता है। मौसम के फलों का, मौसम के सब्जियों का आप सेवन करेंगे तो आप निश्चित रूप से लाभ लेंगे। आप लोग इस कार्यक्रम का पूरा फ़ायदा तब उठा सकते हैं जब आप ये माने कि सौभाग्य से योग की कक्षा हमारे क्षेत्र में शुरू हुई है। हम पूरे कार्यक्रम शुरू होने से पहले ही अपने टीवी सेट्स के सामने बैठ जाएं, विधिवत चीज़ों को समझें ताकि अधूरा ज्ञान न हो, क्योंकि अधूरा ज्ञान गुरु और शिष्य दोनों के लिए घातक हुआ करता है।